रात के टाइम बिल्लू कार से जा रहा होता है। तभी एक औरत लिफ्ट मांगती है, लेकिन बिल्लू गुस्से में उसके ऊपर कार चढ़ा देता है और खुश होकर दारू पीने लगता है। तभी उस औरत का प्रेत आत्मा निकलती है और बिल्लू के सामने आ जाती है, जिससे बिल्लू अपनी कार को ले जाकर एक पेड़ में टक्कर मार देता है। फिर प्रेत आत्मा रोते हुए आती है, बिल्लू के बीवी बच्चे को मारने के लिए कुल्हाड़ी लेकर दौड़ा लेती है। और आगे जो हुआ उसे देखकर आप भी खुश हो जाओगे, लेकिन उसे देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। तभी वहां दरोगा भालू आता है और दोनों में भयानक युद्ध होता है। तभी भालू प्रेत आत्मा को कैद कर लेता है